वालेकुम। जहाज क्लिक मोटर स्पोर्ट्स। अच्छा, हम लोग के पास ना एक CF आया हुआ है। CF में प्रॉब्लम ये है कि इसको 6 महीने पहले हमने चेक किया था जुलाई में। तो इसमें मिस फायर हो रहा था, तो हम उस टाइम पे इतना सीरियस नहीं थे इसको लेके। अब ये कल तो बहुत ज़्यादा मिस फायर स्टार्ट हो गए। इसमें ECU में कोई इस वक्त कोड नहीं है, मिस फायर का आना चाहिए था। तो हम दो टेस्ट करेंगे। सबसे पहले स्मोक टेस्टिंग करेंगे, वैक्यूम लाइन सारी चेक करेंगे कहीं से एयर तो नहीं ले रही। उसके बाद हम इसका करेंगे कंप्रेशन टेस्ट। स्मोक टेस्टिंग के लिए हम क्या करेंगे, वो कहाँ पे गया इसका वो कैप, वो एयर इनटेक के पाइप में डालेंगे इसको ठीक है। और उसके बाद जो है ना वो चेक करेंगे कहीं से लीकेज है कि नहीं। 1.8 पे भी हम ये चेक करके बैठे अभी टर्बो में भी, तो वो करने लगे हैं। फिर इसका इंजन का कंप्रेशन टेस्ट होगा। ट्यूनिंग से पहले हमारी ये प्रैक्टिस है कि हम चेक कर लें कि गाड़ी में कोई प्रॉब्लम होला तो नहीं है, क्योंकि ट्यूनिंग का बिल नहीं बनाना जब तक कि हमें क्लियर ना हो कि गाड़ी सेटल भी हो सकती है ट्यूनिंग के कि नहीं हो सकती। स्मोक टेस्टिंग स्टार्ट होगी, हमने इनटेक के अंदर दिए डायरेक्ट इसको ठीक है। अब हम चेक करें, ये देखें यहाँ से आ रहा है धुआं। सबसे पहले यहाँ पे लीकेज है, हाँ ये बॉक्स ही लीक है इसका। तो जब सिस्टम एयर फ्यूल रेशियो कभी भी बैलेंस नहीं करेगा, जब इसका मतलब एयर ले रहा होगा, लीन भी हो रही होगी गाड़ी, पागल हो रही होगी फ्यूल लाइन, तो सबसे पहले तो ये चीज़ इंडिकेट हो गई है कि ये यहाँ से लीक कर रहा है ठीक है। बोए, ठीक हो गया पहला प्रॉब्लम। अच्छा बस सही है।